क्या आपको नेचर के बारे में छुपे हुए माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स पता है? अगर नहीं तो 60 सेकंड दे दो, सब बता दूंगा। सबसे पहले, एक ब्लू व्हेल की जुबान का वजन एक हाथी के वजन जितना होता है, ये भी तकरीबन 4 से 6 टन के दरमियान। इसके बाद आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि कुछ नस्ल के कछुए ऐसे भी होते हैं जो 100 साल से ज्यादा जिंदा रह सकते हैं। लास्ट पर नॉट द लीस्ट, ऑक्टोपस के पास 3 दिल होते हैं। 2 दिल जिस तरह खून पंप करते हैं और 1 दिल बकाया जिस्म को खून देता है। आपको नेचर के बारे में फैक्ट्स कैसे लगे? अगर अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करके बता सकते हो। अब आए ना लाइन पे।